एक बार एक तोता रेगिस्तान में भटक गया। चारों ओर बस रेत और गर्म हवा थी, लेकिन तोते ने हार नहीं मानी। उसने एक छोटे से कैक्टस के नीचे टहनियों से अपना घर बनाया। दिन में वो रेत के नीचे छुप जाता, रात को ठंडी हवा में उड़ता। धीरे धीरे उसके घर के पास छोटे पौधे उगाए, क्योंकि तोता रोज पानी की बूंदें लाकर डालता था। रेगिस्तान के बीचों बीच अब एक हरा कोना था, तोते का घर, जहां उम्मीद जिंदा थी।